पे बहुत सारे व्यूज। और थैंक यू फ्रेंड्स, आपने मेरे 19 सब्सक्राइबर्स करवा दिए। थैंक्स सो मच। और फ्रेंड्स पिछली बार की वीडियो में थोड़ा सा इमोशनल हो गई थी मैं, क्योंकि पहली वाली वीडियो के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी। तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी दबा देना। लाल सा जो बटन आता है सब्सक्राइब का, उसको क्लिक कर देना। उसके बाद जो बेल आइकन का बटन है उस पर भी क्लिक कर देना। ऑल पे कर देना, जब भी मेरी नई वीडियो आ गई आपको सबसे पहले पता चल जाएगा। लाइक जरूर कर देना, हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। हमें 100K की फैमिली बनिए प्लीज़ फ्रेंड्स। अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए मेरी वीडियो। शेयर करेंगे जब भी तुम्हारी फैमिली बढ़ेगी तो सिल्वर प्ले बटन आएगा। हमारा एक मिशन है कि हमें सिल्वर प्ले बटन लेना है। तो फ्रेंड्स आज मैं ज़्यादा कुछ तैयार नहीं हुई हूँ, लेकिन आज मैं टीका नहीं लगाया, टीका हट गया मेरा। और आज नवरात्रि की 3rd डे है नवरात्रि का। तो फ्रेंड्स मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मुझे बहुत मज़ा आ रहा है नवरात्रियों में। और मेरा फेवरेट फेस्टिवल भी आने वाला है दिवाली। मुझे दिवाली पता है क्यों पसंद है? तो मिठाइयों की वजह से कम पसंद है, लेकिन मुझे लाइट्स बहुत पसंद है। पूरा इंडिया रोशन करता है, डिम लाइट पूरी ऐसा लगता है पूरी दुनिया रोशन करती है, इतना मज़ा आता है। तो दिवाली बनाइए लेकिन सेफली, डू नॉट बर्न क्रैकर्स, इससे पोल्यूशन होता है। ओके, हैप्पी दिवाली और ग्रीन दिवाली बनाइए। तो आज मैंने बहुत लंबा इंट्रो कर लिया मैंने लगता है, तो मैं आती हूँ आज मैं क्या करने वाली। तो आज मैं बनाने वाली हूँ चॉकलेट केक। ना है छोटी सी बच्ची, मैं कह रही हूँ कि आप सोचोगे छोटी सी बच्ची बना रही है। ये है ना आग पे बनता है, ये माइक्रोवेव पे बनेगा। और इसको बच्चे 10 ईयर्स से लेके 16 ईयर्स के बच्चे भी बना सकते हैं, और इसको बड़े भी बना सकते हैं। तो मैंने लिया एक मोल्ड छानने के लिए, मैंने एक ली है चन्नी छानने के लिए, और यह है मोल्ड जिसमें मैं मैदा करूँगी। ये है मैदा, ये है कोको पाउडर, ये है चीनी। आपको पिसी हुई चीनी है, पिसी हुई चीनी फ्रेंड्स कोई बात नहीं, जिनके पास पिसी हुई चीनी है वो ले सकते हैं, जिनके पास नहीं है तो वो ऐसी चीनी ले सकते हैं। ये है दूध, एक कटोरी, पूरा 1 कटोरी दूध है, 2 चम्मच। और ये मोल्ड करा हुआ ग्रीस करा हुआ। तो हम एक मोल्ड लेंगे, इसमें हम डालेंगे मैदा फ्रेंड्स अगर थोड़ा सा है ना तो आप ऐसे करके ले लीजिए, जो वैसे तो भी साफ मैदा निकली है बिल्कुल। और ये है कोको, इसमें निकल सकता है थोड़ा सा। फ्रेंड्स इसमें से निकल गया, 1 मिनट। स्पून ले रही हूँ मैं, स्पून लेती हूँ मेरी। फ्रेंड्स ये हमारे डायरेक्टर कौन है? मेरी मम्मी है मेरी डायरेक्टर। तो फ्रेंड्स मेरी मम्मी मेरे डायरेक्टर हैं, और वो स्क्रिप्ट तो नहीं लिखती है लेकिन हर काम मैं ही करती हूँ, लेकिन वो मेरी डायरेक्टर हैं। तो डायरेक्टर जी हाय बोल दीजिए। हाय। मेरी मम्मी की आवाज़ आपको अटपटी सी लगेगी, लेकिन उनकी आवाज़ बहुत अच्छी है वैसे। हाय हाँ डायरेक्टर जी हाय बोल दीजिए फ्रेंड्स को। हाय फ्रेंड्स। तो ये है मेरी मम्मी, मेरी प्रेरणा तो नहीं, मुझे बहुत प्यार करती हूँ, बहुत इतना नहीं इतना फ्रेंड्स ये लोड नहीं संभाल पाता है। फ्रेंड्स अभी मेरी मैदा गिर गया। फ्रेंड्स मेरे थोड़ा सा मैंने ज़्यादा ले लिया। फ्रेंड्स कोई बात नहीं, फ्रेंड्स इसको आप ऐसे ले लीजिए, ज़्यादा कोको पाउडर मत लीजिएगा। फ्रेंड्स तो मैदा ज़्यादा हो गया। फ्रेंड्स मैदा ज़्यादा मत लीजिएगा, वरना
आपका ना केक थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। फ्रेंड्स थोड़ा सा कोको पाउडर और लेना पड़ेगा, हल्का सा ले लीजिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा ले लीजिएगा वरना ना बाइंडिंग। बस फ्रेंड्स अब इसमें डालेंगे हम चीनी। फ्रेंड्स हमारे डायरेक्टर बताएंगे कितनी चीनी है। आप बोल। उनकी आवाज पता नहीं क्यों नहीं आती। हाफ बोल। हाफ बोल चीनी है ये। फ्रेंड्स एक मिनट टेस्ट करके देख लो। थोड़ी चीनी और अब इसको इसके साथ मिक्स कर लेंगे। अब ये रहा है दूध, अब इसको थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। फ्रेंड्स को दूध डालिए जब तक। फ्रेंड्स एक साथ में डालना है। फ्रेंड्स मेरी मम्मी तो बहुत बड़ी कुक है, मेरे से भी ज़्यादा, लेकिन ये केक वगैरह ये फ्रूट क्रीम वगैरह मैं बना लेती हूँ। फ्रेंड्स इसमें लम्स खत्म होने तक मिलाएंगे। इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए वरना फ्रेंड्स आपके मुंह मोटा मोटा आएगा और अच्छे से केक फूलेगा नहीं। फ्रेंड्स कैमरा मैन जो है मेरे हमारे डायरेक्टर, उन्होंने कहा कि और दूध मत डालिए, उनकी वजह से मेरा केक बच गया। इसी वजह से कह रही हूँ मेरी मम्मी सबसे बड़ी कुक है। अच्छे से मिक्स करेंगे, एक भी लम्स नहीं रहने चाहिए इसमें। फ्रेंड्स आप कहेंगे केक वो नहीं लिया है एप्रन। फ्रेंड्स मुझे एप्रन पहनना ज़्यादा पसंद नहीं है, खुला खुला आसानी से बनो, सब बेचे बेचे से। फ्रेंड्स इसमें हल्के से लम्स रह रहे हैं तो अभी मैं मिलाऊंगी इसको। हाँ मतलब मिक्स करूंगी। फ्रेंड्स अभी थोड़ा सा और रंग। फ्रेंड्स मैं एक चीज़ डालना भूल गई, बेकिंग पाउडर। तो फ्रेंड्स मैं भी लेके आती हूँ, आपको खाली जगह दिखेगी उसके लिए माफ़ी। मैं भी कोको पाउडर सॉरी बेकिंग पाउडर लेके आती हूँ। फ्रेंड्स मैं ले आई हूँ बेकिंग पाउडर, उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ जो खाली जगह दिख रही थी आपको। हल्का सा दूध और डालिएगा, नमक सा डालिएगा, वो दूध कम लगा। बस फ्रेंड बोरिंग कंसिस्टेंसी लेनी चाहिए इसकी। थोड़ी सी मैं चीनी और डाल रही हूँ। थोड़ी सी और डाल रही हूँ। बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए फ्रेंड्स, मैं सच बता रही हूँ। मेरा भी लम्स हैं तो मैं देखिए फ्रेंड्स कितने लम्स आ गए। फ्रेंड्स तो हमारे डायरेक्टर चक्के देखेंगे। मैं इसमें सारी चीनी डाल दी जितनी मेरे पास थी। फ्रेंड्स मुझे तो अभी भी लम्स लग ही रहे। फ्रेंड्स मैं बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। फ्रेंड्स इससे फ्लफीनेस आ जाएगी
इससे फ्लफीनेस भी आएगी और ये सॉफ्ट भी बनेगा, मतलब ये मतलब हमारा उभर के आएगा, मतलब फ्रेंड्स में पफीनेस भी आएगी इससे। फ्रेंड्स ये चम्मच से इंडल रहा है, डाल दूँगी। फ्रेंड्स एक मिनट, आज मैं आराम से बच फ्रेंड्स इसके लम्स ही खत्म हो गए। फ्रेंड्स अब मैं इस मोल्ड में डालूंगी, ग्रीस कलर मोल्ड में। ये इस बटर से मोल्ड कर ग्रीस कलर। फ्रेंड्स देखिए, अब चलते हैं किचन। चलिए आ जाइए फ्रेंड्स। तो हम खोलेंगे माइक्रोवेव को। फ्रेंड्स इसमें मेरी मम्मी ने दही जमाई के लिए, अब इसके अंदर हम केक को बेक करने के लिए रखेंगे। फ्रेंड्स देखिए इसमें बेक हो रहा है, और 10 सेकंड्स तक कम से कम आग रखिए, जब तक कि फूड के नहीं आता। बीच बीच में हम चेक करते रहेंगे। फ्रेंड्स तो अभी नहीं हुआ है, मैं 2 बार कर रही हूँ, इसमें हो रहा है। फ्रेंड्स हो रहा है अभी। फ्रेंड्स गर्म हो रहा है, तो मैं अभी क्लॉथ तो एक फ्रेंड्स मैं ऐसे दिखा रही हूँ, अभी हो रहा है ये। फिर मैं इसको रख रही हूँ, एक बार और बेक करने के लिए रखेंगे। फ्रेंड्स बिल्कुल क्लीन निकली है, देखिए। फ्रेंड्स मैं निकालती हूँ। फ्रेंड्स मैं इसको बंद कर रही हूँ। फ्रेंड्स ये है हमारा केक, तो हम
वापस आपकी जगह पे बैठ चुके हैं। फ्रेंड्स ये देखिए, हमने घी लगाया था तो उसने इतनी अपनी जगह छोड़ दी। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल क्रीम निकली है फ्रेंड्स। ओ फ्रेंड्स, तो बहुत सॉफ्ट बना है। तो मैं एक प्लेट लेके आती हूँ, फिर हम इसको निकाल के देखेंगे। एक मिनट। फ्रेंड्स तो मैं ले आई हूँ प्लेट। फ्रेंड्स ये तो बहुत गुलगुला सा बना है। फ्रेंड्स ये तो बहुत अच्छा बना है। इसको हम काटते हैं। फ्रेंड्स देखिए, फ्रेंड्स देखिए, क्लीन। फ्रेंड्स आप भी इस केक को बनाइए और खाइए। देखिए फ्रेंड, मैंने क्या किया इसमें चॉकलेट, देखिए आपको लगेगा कि देखिए चॉकलेट केक कितना गंदा सा है। फ्रेंड्स आप थोड़ी देर इसको फ्रीज़र में रखिए, क्योंकि ये अभी बिल्कुल गर्म है। फ्रिज में रखिएगा इसको, तो थोड़ी देर में अपने आप ही ये चॉकलेट अंदर को चली जाएगी। ये बिल्कुल गर्म है, तो चॉकलेट मेल्ट हो गई है। फ्रेंड्स ये तो बहुत अच्छा बना है हमारा केक। फ्रेंड्स सच में बहुत यम्मी है। फ्रेंड्स आप भी खा लीजिए, आ जाइए खा लीजिए। फ्रेंड्स आपका कभी बर्थडे पार्टी हो किसी की, या फिर कोई ओकेजन हो, आप केक ना ला पा रहे हैं, तो आप केक ऐसे बना सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, मेरे पास तो बटर था नहीं, तो मैंने तो घी लगाया था मोल्ड पे, और इसी वजह से देखिए इसने किनारे ऐसे छोड़े, बहुत अच्छी तरह छोड़े थे इसने किनारे। तो फ्रेंड्स आपके पास अगर बटर हो तो बटर लगा लीजिए, घी हो तो घी लगा लीजिए। हाथ का निकला हुआ घी है वैसे। फ्रेंड्स बाय बाय। मेरी वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और बेल आइकन को, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट ज़रूर करना। फ्रेंड्स अगर कमेंट ना हो पाए ना, तो आप मेरी शॉपर स्टॉप हॉल है उस पर कमेंट कर दीजिएगा कि केक कैसा बना था। अगर मेरा कमेंट बॉक्स खुला हो तो उस पर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स देखिए, आप ये खाइए, केक खाइए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वंशिका गर्ग के चैनल।